वेरी गुड मॉर्निंग बच्चों। आई एम निधि मिश्रा फ्रॉम नारायण पब्लिक स्कूल। बच्चों, ये आपकी इंग्लिश क्लास चल रही है। कौन सी क्लास? इंग्लिश की। और आज हम क्या सीखेंगे? फोनिक, PHONIC, इसको क्या पढ़ेंगे? फोनिक। SOUND, साउंड। OF, ऑफ। फोनिक साउंड ऑफ ओ। ठीक है, क्या पढ़ेंगे? फोनिक साउंड ऑफ ओ। अभी तक हम क्या क्या सीखे थे? फोनिक साउंड ऑफ ए, फोनिक साउंड ऑफ ई, फोनिक साउंड ऑफ आई। ओके, और आज क्या सीखेंगे? फोनिक साउंड ऑफ ओ। तो बच्चों, ओ की ध्वनि क्या होती है? औ। क्या होती है? औ। ओ फॉर ऑरेंज। कैसे पढ़ते हैं? ऑरेंज ना, तो औ। आप लोग भी ऐसे करके देखिएगा। ओ की ध्वनि औ। ठीक है, अब देखो बच्चों, ये आपकी बुक है। अब आप इसको ओपन कीजिए। यहाँ लिखा है फोनिक साउंड ऑफ ओ। ओके, तो बच्चों आप लोग इधर देखिए। HOT, हॉट। क्या पढ़ेंगे? हॉट। FOX, फॉक्स। TOP, टॉप। DOLL, क्या पढ़ेंगे? डॉल। DOG, डॉग। LONG, क्या पढ़ेंगे? लॉन्ग। तो बच्चों, ओ की ध्वनि क्या हो गया? ओ। तो बच्चों, अगर जो चीज़ आप लोग को ना समझ आए वो प्लीज़ आप लोग क्लास में मुझसे पूछ लिया करिए। ठीक है, तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। ओके बच्चों, थैंक यू वेरी मच।